चल। चल, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं ये तीतर है और ये ग्राउंड में खेल रहे। मिट्टी से खेलना इसका सबसे बड़ा शौक़ है। देखें ज़रा इसको, देख लें ज़रा इसको कितना मज़ा आता है इस तरह खेल के। और मिट्टी खा भी रहा है और मुसलसल उससे खेल भी रहा है। बल्कि ये इस तरह से लाइक मड बाथ लेते हैं, ये अपनी पूरी बॉडी में से, पूरे पैरों में से ये मिट्टी को गुजारता है, तो इसको मज़ा आता है। ये देखें, ये देखें ज़रा, ये देखें। आप बताएं आपको देख के कैसा लग रहा है इसे। और ये चीलों से बहुत डरता है, कोई भी एक भी चील ऊपर से दूर से इसे नज़र आ जाती है। ये देखिए, ये अब एक्टिव हो गए और इसके एक्टिव होने की वजह ये कि इसको शक पड़ता है कि कोई कहीं से कोई चील वील, कोई ऐसी चीज़ ना आ रही हो जो इसको पकड़ लें। अच्छा, कई दफ़ा तो ये बहुत ज़ोर से, ये देख, और डर के मारे कई दफ़ा ये उड़ान भी भर लेते हैं और बहुत तेज़ उड़ता हुआ ये जाके झाड़ियों में छुप जाता है। वो जो सामने झाड़ियाँ नज़र आ रही हैं उनमें जाके छुप जाता है। इधर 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 इधर, चलो मज़े करो अपने। शाबाश शाबाश, शुरू हो जाओ। इसकी मैं बोली भी सुनाता हूँ आप लोगों को। ये देखिए, ये शारक आई है ना इधर, तो इसको डर लग गया। शारक से डरता नहीं है, बस वो अचानक से आई है तो इस वजह से थोड़ा डर गया। चील से बहुत डरता है। मैं कोशिश करता हूँ अगर ये बुलाई करता है तो इसकी आवाज़ सुनाता हूँ आपको। शुरू। तो आप लोगों ने इसकी बोली सुनी। और ये असल में अभी पूरा तीतर नहीं है, पट्ठा है और इसको खेलने का बहुत शौक़ है, बस खेल में लग जाता है। सीटी पे ये बोलता भी है जैसे आप सुन रहे हैं। ये थोड़ा दूर जाता जा रहा है मेरे से। मुझे थोड़ा इसके करीब रहना होगा क्योंकि अचानक से चील आके इसका शिकार ही ना कर ले। ये सुबह सुबह का टाइम है और सूरज अभी जस्ट निकल रहा है।
मैं आपको दिखाता हूँ, सुरेश का भी दिखाता हूँ आपको। ये देखो फिर खेलने लगी। चलो ये दक्कनी तीतर का पट्टा है और इसकी आपने बोली भी सुनी है, इसका खेलने का अंदाज़ भी देखा। तो आप कमेंट्स में बताएं आपको कैसा लगा ये तीतर, और आप इसकी मज़ीद वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़।